मॉर्निंग मोर यूट्यूब चैनल को स्वागत। देखंतु आज देखिबा आसंता काली आमर गोटे फीस्ट प्रोग्राम चलता से आमर गुपचुप सहित गरम गरम चिकेन पकोड़ा सहित ठंडा ठंडा गुपचुप बहुत बढ़िया टेस्टी खाद्य तैयारी कर जाइतिला, बहुत टेस्टी। आ जदि आपण माने ए वीडियोटी को देखुचंती आपन को भल लागे तने लाइक सब्सक्राइब ता सहित शेयर मध्य करंतु। जय जगन्नाथ। राजीव कुमार।